सो so गाइज अब हम पहुंच गए हैं हता इंटरनेशनल एयरपोर्ट एक्चुअली टर्मिनल वन पे हमारी मेरी फ़्लाइट थी लेकिन अब जो है ना उसको उन्होंने चेंज कर दिया टर्मिनल थ्री पे ये बेसिकली इंटरनेशनल आ, टर्मिनल भी है तो यहाँ पे थोड़ा रश होता है उन्होंने फ़्लाइट अचानक डाइवर्ट की है और अब हम मैं जा रहा हूँ अब हम जा रहे हैं गेट नंबर फोर की तरफ और जब मैं जकार्ता में आया था तो भी टर्मिनल थ्री पे आया था और ये बहुत लंबा टर्मिनल है तो अगर आप हैंडी हैं तो आप पहले से ही जो है ना अपनी आ, सीट वगैरह वो जो होती है चेयर स्पेशल चेयर वो एलोकेट करवा लें अदरवाइज इज गोना नी अ वेरी डिफिकल्ट, इज गो गोना इट्स अ वेरी लॉन्ग वॉक वेरी वेरी लॉन्ग वॉक और ये गेट फोर पर मैं पहुँच गया हूँ और मेरी फ्लाइट है बटरफ्लाई सिटी लिंग से और अभी यहाँ चेक इन काउंटर बने हुए हैं लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि ये इंग्लिश में है यस इट्स आल्सो इन इंग्लिश तो इंग्लिश में है गाइस अगर आप डोमेस्टिक फ्लाइट लेते हैं कम ऑन या तो मैं इसको आपको सारा नहीं दिखा सकूँगा तो so, इस तरह होगा ये मेरे से डेक्लेशन ले रहा है कि मेरे पास कोई एक्सप्लोसिव नहीं है पॉइजन नहीं है रेडियो एक्टिव मेडिसन नहीं है सो एवर नेक्स्ट और अब मैं चेक इन करूँगा right. right, मैं अपनी ये बुकिंग कर लूँ ताकि कोई गलती ना हो जाए तो थोड़ी देर में मैं जब मेरा जब बोर्डिंग पास मुझे मिल जाएगा तो मैं आपसे बात करता हूँ मैंने कोड डाल दिया है और उसके बाद ये मेरा आ गया है और अब फाई डिटेल आ गई है सीट थ्री है मेरी ठीक है ना ये पलमबाग जा रहा हूँ बारह बज के बीस मिनट पर मेरी फ्लाइट है और एक बज के पच्चीस मिनट पर मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा बीस तारीख है आज और अब मैं इसको प्रिंट दे रहा हूँ मेरी एयरलाइन सिटी लिंक ये इंडोनेशियन इनो, लोकल एयरलाइन सिटी लिंक ओके और ये नीचे गिर गया मैं तो ये मुझे मेरा बोर्डिंग पास मिल गया है सो गाइस एयरपोर्ट पे पहुंच मैंने अपनी बोर्डिंग आपके सामने करवा ली है ऑनलाइन बोर्डिंग हुई है नहीं। नहीं। एक तरह की एटीएम मशीन थी अपना नाम डाला अपनी डिटेल डाली और एक दो मिनट में मेरा बोर्डिंग पास आ गया पांच मिनट में मुझे मैंने सामान लग अपना बोर्ड करवाया और नाउ आई एम एयर और मैं आपको एयरपोर्ट दिखाता हूँ बहुत सारे शॉप्स हैं और यहाँ पे ये एटीएम्स भी हैं ऑलमोस्ट सारे बैंक के एटीएम बीसीए, बीएसआई, सिम्बा, डेनामोन, एटीएम रिंग, बीएनआई सबकरीबन तो ही सारे ही एटीएम हैं लेकिन सबसे ज़्यादा रश मैंने जब भी देखा है हर जगह वो जो है वो बी सी ए बैंक है आई थिंक मुझे आई थिंक मुझे इसी बैंक का जो है ना कार्ड बनवाना पड़ेगा अकाउंट बनवाना पड़ेगा और एयरपोर्ट पे जगह, जगह जगह जो है ना वेंडिंग नशीन बनी हुई हैं, जहाँ से आप कॉफी चॉकलेट और ड्रिंक्स ले सकते हैं यहाँ से लेना थोड़ा सा कम एक्सपेंसिव पड़ता है पानी आप स्टार से कॉफी लें या कहीं बैठ के कॉफी पिए आप यहाँ से कॉफी ड्रिंक लो मैं तो हमेशा यही करता हूँ ठीक है ना अगर पैसे बचाने होते हैं तो यहाँ से कॉफी ली ड्रिंक लिया और यहाँ पे इतनी बैठने की जगह है इंटरनेट फ्री है इंटरनेट यूज किया कॉफी सिप की और अपना टाइम गुजारा अभी फ्लाइट में तीन घंटे हैं और अभी गेट भी डिसाइड नहीं हुआ किस गेट पे जाना है तो मेरा ख्याल है कॉफी ले लेनी चाहिए मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे किस किस कौन कौन सी कॉफी जो है ना मौजूद है वैसे यहाँ पे जो लोग ज़्यादातर जो है ना आइस टी और आइस कॉफी आइस और ब्लैक कॉफी जो है ना वो पसंद करते हैं ये वेंडिंग मशीन है यहाँ से आप कॉफी ले सकते हैं ये हॉट कॉफी आइस कॉफी कॉफी मीन्स कॉफी आइस कॉफी सुसु हॉट डार्क चॉकलेट वन ऑफ माई फेवरेट आइस डार्क चॉकलेट आइस होट हॉट चीनो ये सारी अवेलेबल है यहाँ से आप उसका लेंगे और यहाँ स्टॉल ले सकते हैं यहाँ पे चॉकलेट्स हैं दूसरी वेंडिंग मशीन में जंप स्टार्ट मार्ट की तरफ से और यहाँ से आप चिप्स ले सकते हैं मिल्क है फ्लेवर्ड मिल्क है ओके ओकेगा तो यहाँ पे आपको चार्जिंग स्टेशन भी मिल जाएंगे इजीली ये यह यहाँ पे सैमसंग मोबाइल चार्जिंग एरियाज हैं बट यू हैव टू ब्रिंग आपको अपनी चार्जिंग केबल और अपना चार्जिंग आ, जो अडोप्टर है वो खुद साथ लाना पड़ेगा और यहाँ पे बैग रैपिंग की फैसिलिटी भी है ये सिक्योर बैंक बैग इसका मतलब यहाँ पे बैग रैपिंग हो रही है और वो वहाँ पे अपना नाम भी लिखवा सकते हैं बाकी कुछ यहाँ की ट्रेडिशनल चीजें आप ले सकते हैं बैग है और एल्फा मार्ट यहाँ पे एल्फा एक्सप्रेस के नाम से है यहाँ पे ये यह मस्जिद है बहुत खूबसूरत मस्जिद है ईद का सीजन है तो सारे लोग जो है ना अपने घरों को जा रहे हैं डिफरेंट प्रोवेंसेज में जा रहे हैं कल से जो है ना शहर खाली होना शुरू हो गया था और आज तो बिल्कुल ही जो है ना खाली हो चुका है और टिकट वगैरह तो सारी बुक हैं अभी मॉर्निंग का टाइम है अभी ज़्यादा फ्लाइट नहीं जा रही लेकिन मेरा ग्यारह बारह बजे के बाद बहुत फ्लाइट जा रही हैं और सारी बुक है आपको कहीं भी जो है ना अगर आप जकार्ता में हैं इंडोनेशिया में हैं और इस तरह का ईद का सीजन आ, आ गया है तो आपको जो है ना फौरी तौर पे बहुत पहले अपनी जो है ना टिकट बुक करवा लेनी तो इनकी ईद की छुट्टियों का मैं आपको बताना चाह रहा था कि जब इनकी होती है छोटी ईद जिसे हम ईद ईदितर भी बोलते हैं तो इनकी होती है पाँच से छह छुट्टियाँ मगर ये आ, वो ज़्यादा सेलिब्रेट करते हैं जैसे हर मुसलमान कंट्री जो है ईद छोटी ईद को ज़्यादा सेलिब्रेट करता है तो ये ऐसा करते हैं कि जैसे इस बार जो छुट्टियां हैं नाइनटीन अप्रैल से लेके कर ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल तक हैं ऑफिशियल लेकिन बच्चों की छुट्टियां हैं नाइनटीन अप्रैल से ले कर मई तक तो ये लोग क्या करते हैं जो अपना ऑफिस में जॉब करते हैं वो अपनी एनअल लीव को के साथ आ, नथी कर लेते हैं और इस तरह वो जो है ना अपने घर वालों के साथ अपने गाँव में अपने कस्बों में या अपने आबाई शहरों में जो है ना अच्छा टाइम गुजार लेते हैं और कुछ लोग ये फितर पर करते हैं कुछ लोग जो है ना ये इसी तरीके से बकर पर करते हैं लेकिन ज़्यादातर ईदुलफितर के मौके पे जो है ना ये लोग ऐसा करते हैं ये है कोपी कैनागन और ये इंडोनेशिया का एक यूनिकॉर्न Uh, जो एक इंडोनेशिया का यूनिकॉर्न है और uh, अभी यहाँ से कॉफी लेते हैं देखते हैं इनके पास कौन कौन सी कॉफीज़ हैं ओके दे हैव लाटे यू हैव लाटे राइट एंड कैन यू मेक इट एक्सट्रीमली हार्ट राइट जस्ट गिव मी वन मिनट अच्छा मैंने एक्सट्रीमली हॉट से इसलिए पूछा है कि यहाँ के जो लोग हैं ना तो जो कॉफ़ी होती है वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं पीते जैसे मैंने बताया था कि ये आइस कॉफ़ी पीते हैं आइस टीम को बहुत पसंद है तो इसकी जो हॉट कॉफ़ी भी होती है वो इतनी हॉट नहीं होती जितनी हम लोग पीते हैं तो इनसे स्पेशली कहना पड़ता है कि भाई मेरी जो कॉफ़ी या चाय बना रहे मैं उनको एक्सट्रीमली हॉट बना दो तो मैं आप ऑर्डर करता हूँ अपनी लाटे और लाटे ले के फिर आपसे बात करते हैं कॉफ़ी मैंने ले ली है और यहाँ पे एक मिस हो गया मेरे साथ कॉफ़ी थी ट्वेंटी एट थाउजेंड इंडोनेशियन रुपीज़ की इन्होंने मुझे चार्ज किया है थर्टी सिक्स थाउजेंड ठीक है मैंने इनको कहा एक्सट्रीमली हॉट बनानी है और आपने शुगर ऐड करनी है फिर उसने मुझसे पूछा कि यू वांट इट स्ट्रोंग ओके आई सेड या आई वॉन्ट इट स्ट्रॉ तो उसने जो है ना मुझे जो एक्स्ट्रा चार्ज किया वो एक्स्ट्रा शॉट का किया होना ये चाहिए था कि उसको ये पूछना चाहिए था डू यू वांट एन एक्स्ट्रा शॉट टू मेक इट स्ट्रॉगर सो so, मैं मुझे पता चल जाता कि यार ये एक्स्ट्रा चार्ज करेगी तो मेरी मर्जी होती कि मैं एक्स्ट्रा शॉट लेता या ना लेता लेकिन उसने कहा कि डू यू वांट इट स्ट्रॉगर तो मैंने कहा शायद वो कम्प्लीमेंट्री बना के देगी उसने शॉर्ट का नहीं कहा तो खैर जहाँ ये मुझे पढ़नी थी ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी एट थाउज़ेंड की ये मुझे पड़ी थर्टी सिक्स थाउजेंड की सिर्फ एक शॉट की वजह से और uh, यहाँ पे एयरपोर्ट पे एक छोटा सा पार्क नज़र आया है मैं आपको दिखाता हूँ बैठने की सिटिंग एरिया बनाया है एक लेकिन अच्छी दे रहा है ये और सामने रनवे और जहाज आ रहे हैं जा रहे हैं बत्क एयरलाइन ये पहले मलिंडो हुआ करती थी अब ये बतिक में चेंज हो गई है बातिक लाइन ये इंडोनेशिया की ही है एयरलाइन और एनी वेज यार कॉफ़ी का बड़ा दुख हो रहा है यार इन्होंने एक्स्ट्रा शॉट का बगैर बताए जो ना पैसे जो काटे हैं ना बड़ा अफसोस हो रहा है लेकिन अब क्या कर सकते हैं भर दी हैं पैसे अब पीनी तो पड़ेगी चलें अभी थोड़ी देर में ये यहीं पे मैं किसी जो है ना सोच रहा हूँ किसी बेंच पे यहाँ पे बैठ के और ये कॉफी इंजॉय करते हैं आ, अच्छा ये स्ट्रॉ भी डाल के देते हैं ये कैन यू सी द स्ट्रॉ या दिस वन स्ट्रॉ में वो मज़ा नहीं है यार बट कॉफ़ी अच्छी है यूनिकॉर्न ऐसे नहीं बना हालांकि यहाँ पे स्टारब मोका सारे इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं आ, मैं इसके ऊपर सोच रहा हूँ कि एक डिटेल वीडियो बनाऊँगा इन ओके मैं कॉफ़ी इन्जॉय करता हूँ और आओ कैचूट चलो, अब जो है हम अपने लॉन्च की तरफ जा रहे हैं बच्चों के लिए जो किड जोन है वो इन्होंने एक इस तरह का के टाइप का बना रखा है लेकिन अच्छा है थोड़े देर के लिए तो बच्चों से आपको फरागत मिल जाती है और यहाँ पे ये यह चार्जिंग डॉक है और ये जो है वायरल चार्जिंग डॉक भी बनाया हुआ है डिफरेंट ब्रांड्स हैं यहाँ पे पोशे है केट्स पेड है कोच है लखास्टे है और ये हमारा इस तरफ टर्मिनल है इस तरफ जो है ना सारे जो हवाई हाँ। हाँ जहाज हैं वो पार्क हुए हुए हैं और लाउंज में ये रिलैक्सिंग सीट्स भी हैं जहाँ पे अपनी आप टांगे स्ट्रेच कर सकते हैं यहाँ पर आप किताबें ले सकते हैं मुफ्त में बैठ के पढ़ सकते हैं यह इनके मेट्रो पे भी है इस तरह का कि आप बुक्स लें पढ़ें और वापस रख जाएं यह इनका सिटिंग एरिया है और ये इनकी एक रिक्वेस्ट दी हुई है कि आप यहाँ से कहीं दूर ना लेके जाएं बुक्स को आई रियली लाइक दिस वन जो गेम लवर्स हैं उनके लिए टाइम पास करने के लिए यहाँ पर एक और ज़बरदस्त फैसिलिटी है और वो है एयरपोर्ट गेम स्टेशन इज इन इट अमेजिंग यहाँ पे बच्चों के लिए गेम्स हैं और ये सब एयरपोर्ट पे है बड़ों के लिए गेम्स हैं और ये एक सिटिंग एरिया बड़ा जबरदस्त सेक्सी सा बनाया हुआ है इजेंट इट अमेजिंग यार मतलब आपने कोई आप, आप यहाँ पे आ जाओ चार पाँच छः घंटे पहले इजीली अपना वो कर लो सारा बैगेज वगैरह करके बोर्डिंग पास लेके रिलैक्स हो जाओ बहुत एंटरटेनमेंट के मौाक़े हैं यार यहाँ पे ठीक है स्लीपिंग सीट हैं सोफ़ा सीट्स हैं फिर इसके अलावा गेमिंग जोन है और क्या चाहिए शॉपिंग कर सकते हो और यहाँ पर और प्राइस इतनी हाई नहीं है शॉपिंग करो यहाँ पे आप नॉर्मल जो प्राइस बाहर हैं तकरीबन उतनी ही प्राइस हैं उन्नीस पीस का फ़र्क होगा ज़्यादा फ़र्क नहीं मुझे नज़र आया कॉफ़ी जो मैंने पी है उसकी सेम प्राइस थी जो मुझे बाहर मिलती थी ठीक है और यहाँ आओ अपना लैपटॉप यूज़ करो अपने प्रोजेक्ट पर काम करो इंटरनेट फ्री है यार ट्रूली आ, मतलब इतनी फैसिलिटीज़ तो मुझे अबू धाबी एयरपोर्ट पर भी, भी नहीं मिली और आ, कतर में मैं गया था इट्स लॉन्ग टाइम 2017 तो कतर के अंदर गेमिंग जोन नहीं था हाँ उन्होंने स्लीपिंग का अच्छा अरेंजमेंट किया हुआ था और आ, वो एयरपोर्ट भी बहुत खूबसूरत है बाकी आई एम रियली इम्प्रेसड कि जिस तरीके से ये अपने जो कस्टमर्स को और अपने जो विज़िटर्स हैं उनको वो दे रहे हैं फैसिलिटेट कर रहे हैं आई हैव नवर सीन दैट बिफोर अब हम अपने एरोप्लेन की तरफ जा रहे हैं और डेस्टिनेशन है पलम्बा कैपिटल ऑफ साउथ सुमात्रा। काफ़ी हिस्टोरिक एरिया है मूसी रिवर के किनारे पर है और इसको जो है वेनिस ऑफ द ईस्ट भी बोला जाता है उनका एक ब्रिज है उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा थोड़ी देर में आ जाकर मैं बताता हूँ उसको और यहाँ पे एक बहुत लेजेंड गुजरे हैं हीरो सुल्तान महमूद बदरुद्दीन सो so गाइस अब हम पहुँच गए हैं पलम वेलकम टू द वेनिस ऑफ द ईस्ट आठ से दस घंटे का ट्रैवल है बाय रोड टू आलम